أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل لي وزيرا من أهلي رب زدني علما رب زدني علما رب زدني علما آمين بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سورة نحل مكي سورة ہے 16वीं سورة ہے ترتیب توقیفی کے اعتبار سے 15 سورتیں آپ پڑھ آئے ہیں الحمدللہ اور 70वीं سورة ہے ترتیب نزولی کے اعتبار سے مکی زمانے کے آخری حصے کی صورتوں میں سے ایک صورت ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم اتا امر اللہ فلا تستعجلوہ اللہ کو حکم آ چکا ہے تم اس کے لیے جلدی مت مچاؤ۔ سبحانہ اللہ پاک ہے وتعالی عما یشرکون اللہ اس سب شرک سے بلند ہے جو تم کرتے ہو۔ عذاب کی جلدی کی دعا کرتے تھے، یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے تقاضا کرتے تھے، اس کے لیے اللہ نے کہا کہ فیصلہ ہو چکا ہے، جلد بازی مت کرو۔ ینزل الملائکۃ بالروح من امره وہ اپنے فرشتوں کو وحی دے کر اپنے حکم سے اتارتا ہے، علام یشاء من عباده اپنے بندوں میں سے جس پر چاہتا ہے، ان انذر انه لا الہ الا انا فتقون کہ تم ڈراؤ بے شک وہ نہیں ہے الہ برحق کوئی بھی سوائے میرے، میرا ہی تقویٰ اختیار کرو۔ خلق السماوات والارض بالحق اس نے آسمان و زمین کو حق پر بنایا، علام یشرکون وہ ان کے بنائے شریکوں سے بلند تر ہے، خلق الانسان من نطفت اس نے انسان کو ایک نطفے سے سپرم سے پیدا کیا، فیضہ ہوا حسیم و مبین اور وہ بنا بڑا جگڑالو، والانعام خلقہا اسے جو پائے بنائے، لکم فیہا دفعن جن میں گرمی کا سامان ہے، و منافع اور کئی فائدے ہیں، ومن حتا قلود ان کا گوشت بھی کھاتے ہیں، ولکم فیہا جمال تمہارے لیے حسن ہے ان میں، حینہ تریحونا جب شام کو چرانے لے جاتے ہو، وحینہ تسرحونا جب صبح کو چرانے لے جاتے ہو، وداحلو اثقالکم الی بلد وہ تمہارا سامان اٹھاتے ہیں، تمہارے بوجھ اٹھاتے ہیں ان جگہوں تک، لم تکون بالغیہ جہاں تک تم نہیں پہنچ سکتے، الا بشق الانفس سوائے اس کے کہ اپنی جانوں کو مشقت پہ ڈال دو، انا ربکم لرؤوف رحیم بے شک تمہارا رب مہربان ہے رحم کرنے والا ہے، والخیل گھوڑے والبغال خچر والحمیر گدے لترکبوہا سواری کا ذریعہ ہے، وزینتا اور زینت کا سامان ہے، ویخلق ما لا تعلمون اور مزید وہ پیدا کرے گا جو تم نہیں جانتے، گاڑیاں جہاز جو آج اب چلاتے پھرتے، وعلی اللہ قصد السبیل اللہ کا راستہ سیدھا ہے، ومنہ جائر اور دوسرے راستے ٹیرے ہیں، ولو شاء احدکم اجمعین تم سیدھا راستہ اختیار کرو، اگر اللہ چاہتا تم سب کو ہدایت والا بنا دیتا، هو الذی انزل من السماء ماء لکم وہی رب ہے جس نے تمہارے لیے آسمان سے پانی اتارا، منہ شراب جس سے تم پیتے ہو، ومنہ شجر فیہ تسیمون اور جس سے تم اپنے درختوں کو پانی دیتے ہو، وہ درخت جس سے تم جانور چراتے ہو، ينبت لكم به الزرع وہ تمہارے لیے کھیتیاں اگاتا ہے، والزیتون الزیتون والنخیل کھجور والعناب انگور ومن كل الثمرات اور ہر طرح کے پھل، ان فی ذلک لآیات لقوم یتفکرون بے شک اس بیان میں غور و فکر کرنے والوں کے لیے نشانیاں ہیں، وسخر لكم الليل والنهار والشمس والقمر اس نے پابند کر دیا تمہارے لیے دن رات اور سورج اور چاند کو، والنجوم مسخرات بامری اور ستارے مسخر کیے گئے ہیں اللہ کے حکم سے، ان فی ذلک لآیات لقوم یعقلون بے شک اس میں نشانیاں ہیں عقل والوں کے لیے، وما زرع لكم اور جو کچھ ہے اس نے پھیلا دیا تمہارے لیے، فی الارض زمین میں مختلف الوانوں جن کے رنگ الگ الگ ہیں، ان فی ذلک لآیات لقوم یذکرون بے شک اس میں نشانی ہے نصیحت پکڑنے والوں کے لیے، وهو الذی سخر البحر وہی ہے جس نے سمندر کو پابند کر دیا، لتاکلوا منه لحما طریا تاکہ تم اس میں سے کھاؤ تازہ گوشت، وتستخرجوا منه حلیۃ تلبسونها اور وہ چیزیں نکالو سمندر سے جس سے تم زیورات بناتے ہو پہنتے ہو، وَتَرَى الْفُلْكَ مَوَاخِرَ فِيهِ اور تم کشتیوں کو دیکھو پھاڑتی ہے سمندر کو چلنے کے لیے، وَلِتَبْتَغُوا مِنْ فَضْلِهِ اور
और तलाश करती है तुम्हारे लिए अल्लाह का फजल अल्लाहुम तशकुरून ताकि तुम शुक्र अदा करो। वालका फिल अर्दी रवासिया और उसने डाल दी जमीन में पहाड़ अंतमी दबे कहीं वो ढलक ना जाए तुम्हें लेकर वहां नहर और नहरे हैं वसूल रास्ते हैं लाल लकुन ताकि तुम हिदायत पा जाओ। वह अलामत निशानियां रख दी उसने वबिन नजमी हूँ यह तदून और सितारों के साथ तुम राह पा वो राह पाते हैं। अफमई यहलुकू कमल्ला यहलुक क्या भला जो पैदा करता है जो पैदा नहीं करता बराबर हो सकते हैं यानी इंसान जिन्हें तुम पुकारते हो उन्होंने तो कुछ पैदा नहीं किया। क्या पैदा किया दादा गजबख्श ने आपके क्या पैदा किया इमाम बरी सरकार ने क्या पैदा किया बाबा फरीद जी गद्दे शक्कर ने और अल्लाह ने तो सब पैदा किया तो अल्लाह कहते दोनों बराबर हो सकते हैं। अफला तज़क्करून तुम नसीहत कबूल क्यों नहीं करते। वही तऊदु नीमत अल्लाह ला तुहसुहा जो कुछ अल्लाह ने तुम्हें दिया गिनना चाहो गिन नहीं सकते और दूसरों ने जो दिया है बताओ क्या दिया। इन्ना अल्लाह लगफूरुर रहीम अल्लाह बख्शता और मेहरबान है यानी अभी भी तौबा कर लो अल्लाह माफ कर देगा। वल्लाहु यालमु मा तुसिरूना व मा तुलिनून अल्लाह जानता है जो तुम छुपाते हो जो तुम एलानिया जाहिर करते हो। वल्लज़ीना यद्उना मिन दूनिल्लाहि वो जो अल्लाह के सिवा दूसरों को पुकारते हैं ला यखलुकून शैअन जिन्हें पुकारा जा रहा है वो कुछ पैदा नहीं कर सकते। वहुम युखलकून वो तो खुद पैदा किए गए हैं अमवातुन मर चुके हैं गैरु अहयाइन जिंदा नहीं है बुत मरते हैं बुत अल्लाह ने पैदा किए तो ये आयतें फिर बुतों पर तो नहीं है ये उन वलियों पर है जिनके बुत बनाए गए लिहाजा कहते जी बुतों की आयतें वलियों पर लगा देते हैं नहीं उन्होंने भी अपने वलियों को बुत बनाया हुआ था हमने भी उनको अपना बुत बनाया हुआ वो अलग बात है इस्लाम में बुत की इजाजत ही तो हमने कब्रें बना ली। अमवात मर चुके हैं गैर अहया इन जिंदा नहीं है वमा यशरून अय्या नयुबअसून उन्हें इतना भी नहीं पता वो कब उठाए जाएंगे बुतों को तो नहीं उठाया जाना उठाया तो इंसानों को जाना। इलाह को मिला हूँ वाहिद तुम्हारा इलाह इलाह वाहिद है वल्लज़ीना ला युमिनूना बिल आखिरती तो वो लोग जो ईमान नहीं लाते आखिरत पर कुलूबुहुम मुंकिरतुन उनके दिल इनकारी हैं वो मुस्तकबिरून वो बहुत तकब्बुर में पड़े हुए हैं। ला जरमा बिला शक्को शुबा अन्ना ला यालमु मा युसिरूना वमा युलिनून अल्लाह जानता है वो क्या छुपाते हैं क्या दिखाते हैं। इन्नहु ला युहिब्बुल मुस्तकबिरीन अल्लाह तकब्बुर करने वालों को पसंद नहीं करता। वइज़ा क़ीला लहुम और जब कहा जाता है उनसे मा अंज़ला रब्बुकुम तुम्हारे रब ने क्या उतारा क़ालू असातीरुल अव्वलीन कहते हैं अगलों की कहानियां हैं यानी कुरान क्या बयान करता है जी पिछलों की कहानियां। यहमिलू औज़ारहुम कामिलतन यौमल क़ियामती वो ऐसा कहकर अपना बोझ पूरा उठाएंगे कयामत के दिन। वमिन औज़ारिल लज़ीना उनका बोझ भी साथ उठाएंगे युदिल्लूनहुम बग़ैर इल्म जिन्हें इन्होंने बिला सोचे समझे गुमराह कर दिया यानी किसी ने पूछा किसी बड़े सरदार से मक्का के जिसपे वो भरोसा करता है कि क्या तुम पर दीन आ रहा है तो उसने कहा कुछ भी नहीं पहलों की कहानियां सुनाता रहता है तो फिर क्या होगा अगले ईमान नहीं लाएंगे ना। अला साम आजरून बदतरीन बोझ है जो ये उठा रहे हैं कद मकर अल्लज़ीना मिन कब्लिहिम इनसे पहली कौमों ने भी अपनी चालें चली थी। वअदल्लाहु बुनयानहुम मिनल कवाइद अल्लाह ने उनकी इमारतों को जड़ों से उखाड़ फेंका वखर्र अलैहिम मुस्तक़ मिन फौकिहिम तो गिरी पड़ी अपने छतों के बल पर वआताहुमुल अज़ाबु मिन हैसु ला यशुरून और उन पर वहां से अजाब आया जहां से उन्होंने सोचा भी नहीं था। सुम्मा यौमल क़ियामति युख्ज़ीहिम फिर वो क़यामत के दिन उन्हें रुसवा करेगा यकूल और कहेगा आईना शुरू का अल्लज़ीना कहाँ है वो लोग शरीक थे मेरे जो अल्लज़ीना कुंतुम तुशाक्कुना फीहिम जिन्हें लेकर तुम ईमान वालों से बड़े झगड़े करते थे। काल अल्लज़ीना उतुल इल्मा कहेंगे वो लोग जो अहले इल्म है इन्नल ख़िज़्या यौमा आज तो रुसवाई है इनके लिए वसूआ और बुराई भी है अलल काफिरीन जिन्होंने इनकार किया दुनिया में। अल्लज़ीना तवफ़ाहुमुल मलाइकतु ज़ालिमी नफ्सी ज़ालिमी अनफुसिहिम और ये वो लोग हैं जिन्हें फरिश्ते जब लेने के लिए आए उनकी रूह कब्ज़ करने आए तो वो गुनाहगार थे अपने पर ज़ुल्म कर रहे थे। फ़अल्कावुस्सलामा उस सुलाह करेंगे अल्लाह की तरफ फरमा करदार हो जाएंगे कहेंगे मा कुन्ना नअमलु मिन सुइन और कहेंगे कि हम कोई बुरा काम नहीं करते थे अल्लाह जी बला इन्नल्लाह अलीमुन बिमा कुन्तुम तअमलून मगर अल्लाह खुद जानता है जो कुछ तुम करके आए हो। فادخلوا ابواب جهنم خالدين فيها داخل ہو جاؤ جہنم کے دروازوں میں سے ہمیشہ اس میں رہو گے فلبئس مثوى المتکبرین یہ متکبرین کا ٹھکانہ کتنا برا ہے۔ وقیل للذین اتقوا ماذا انزل ربكم اور کہا جاتا ہے ان سے جنہوں نے تقوی اختیار کیا کہ کیا اتارا ہے تمہارے رب نے یعنی مسلمانوں سے کوئی پوچھتا ہے قالوا خیرا وہ کہتے ہیں وہ تو بہت عمدہ کلام ہے قرآن پڑھ کے تو دیکھو للذین احسنوا فی هذه الدنیا حسنا اور ان کے لیے بہت ہی اچھا ہے
बदला जो दुनिया में अच्छे काम करे। आज भी यही है ना, मुसलमानों का करो कहते हैं कुरान ना पढ़ो, तुम्हें हिदायत के लिए कशुल माजूबी काफी है, महरे मुनीरी काफी है, कुरान ना पढ़ो। और एक ग्रोह है जो कुरान की तरफ बुला रहा है, तो अल्लाह कहते हैं दो ग्रोह है, एक कुरान से भगा रहा है, एक बुला रहा है। और जो बुला रहा है उसके लिए अच्छा अजर है, अल्लाह हमें इखलास अता कर दे और हमसे कबूल कर ले, आमीन। वला दारुल आखिरती खैर, आखिरत का घर सबसे अच्छा है। वला नीमा दारुल मुत्तकीन, और कितना अच्छा घर है मुत्तकीन का, जन्नतु अदन हमेशगी के बागात है। यदखुलूना तजरी मिन तहतिहा अलअनहार, दाखिल होंगे वो उनमें जिनमें नहरें बहती हैं। लहुम फीहा मा यशाउन, और वो हासिल करेंगे जो कुछ हो वहां चाहेंगे। कज़ालिका यज्ज़ी अल्लाहु अल-मुत्तकीन, अल्लाह मुत्तकीन को इसी तरह इनायत फरमाएगा उनकी जजा। अल्लज़ीना ततवफ्फाहुमुल मलाइकतु तय्यिबीना, ये वो लोग हैं फरिश्ते जब उन्हें मौत फौत करने के लिए आएंगे तो वो पाक होंगे। यकुलूना सलामुन अलैकुम, वो कहेंगे सलामती है तुम पर। उदखुलुल जन्नता बिमा कुंतुम तअमलून, जन्नतों में दाखिल हो जाओ, तुमने बहुत काम किया। हल यंजुरून इल्ला अन तातियहुमुल मलाइका, तो वो किस बात का इंतजार कर रहे हैं फरिश्तों के आ जाने का। और यातिया अम्रु रब्बी, क्या कि तेरे रब के हुक्म के आ जाने का। कज़ालिका फालल लज़ीना मिन क़ब्लिहिम, ऐसी ही हर तर्मीन से पहले लोगों ने दिखाई थी। वमा ज़लमहुमुल्लाहु, नहीं ज़ुल्म किया उन पर अल्लाह ने। वलाकिन कानू अन्फुसहुम यज़लिमून, वो खुद अपनी जानों पर ज़ुल्म करते रहे। फ़असाबहुम सय्यातु मा अमिलू, तो उन्हें वो सब तकलीफें पहुंची जो उन्होंने अमल किए थे, यानी अमाल के मुताबिक सजा मिली। वहां का भी मा कानू भी यस्तहज़िऊन, और जिस अज़ाब को उन्होंने मजाक बना रखा था वो उन्हें पहुंच कर रहा। وقال الذين اشركوا لو شاء الله ما عبدنا من دونه من شيء, काफिर कहते हैं, मुशरिक कहते हैं, अगर अल्लाह चाहता तो हम उसके सिवा किसी की इबादत न करते। मिन शय ज़दा बराबर, नहनु नहम वला अबाउ ना हमारे बाप दादा, वला हरमना मिन दूनी मिन शय, ना अल्लाह के सिवा किसी चीज को हराम और हलाल करते। कज़ालिका फ़अला लज़ीन मिन क़ब्लिहिम, ये कोई नई बात नहीं है जो ये काफिर कह रहे हैं, पहली कौमों में भी यही बातें थी। फ़हल अला रुसुली इल्ला अल-बलाग़ुल मुबीन, हमारे रसूलों का काम है पैगाम वजाहत से पहुंचा देना। वलगद बअसना फ़ी कुल्ली उम्मतिर रसूलन, और हमने हर उम्मत में रसूल भेजा। अनीबुदुल्लाह, जिसने उन्हें पैगाम दिया कि अल्लाह की बंदगी करो। वह जितनी तागूत, और तागूत का इनकार कर दो। फ़मिनहुम मन हदल्लाह, तो बाज़ हिदायत को कबूल करने वाले बने। वमिनहुम मन हक़्क़त अलैहिद दलाला, और उनमें से बाज़ थे जिन पर गुमराही साबित हुई। फसीरु फिल अर्द, घूमो फिरो जमीन में। फंजरू, देखो। कई फकान आखबदुल मुकज्जिबीन, के इन झुटलाने वालों का अंजाम क्या हुआ। इन तहरिस अला हुदाहुम, अगर आप उनकी हिदायत पर हरीस भी हों। फइन अल्लाह ला यहदी मन युदिल्लू, तो अल्लाह हिदायत नहीं देता गुमराह करने वाले, जिसे गुमराही में छोड़ दे। वमा लहुम मिन नासिरीन, और ऐसों को कोई मदद नहीं दे सकता। वाक्समु बिल्लाहि जादा आईमानिहिम, वो कस्बे खाते हैं अल्लाह के नाम की। ला यबअसुल्लाहु मन यमूत, अल्लाह नहीं उठाएगा मरने के बाद किसी को। बला, क्यों नहीं उठाएगा। वादा अलैहि हक्कन, अल्लाह के जिम्मे ये सच्चा वादा है। वलाकिन अक्सरुन नास ला यअलमून, मगर लोगों की अक्सरियत नहीं जानती। युबैना लहुम अल्लज़ी यख्तलिफूना फी, क़यामत जरूर आएगी ताकि अल्लाह वाज़े कर दे हर वो बात जिसमें इंसानों ने इख्तिलाफ किया। वलियालम अल्लज़ीना कफरू अन्नहुम कानू काज़िबीन, और काफिर जान ले के वो झूठे थे। इन्नमा कौलुना लिशैइन, और हमारा कहना किसी चीज के लिए। इज़ा जब अरद ना हो, हम उसका इरादा करें। अन्नकुल लहू कुन फयाकून, हम कहते हैं काम हो जा, वो हो जाता है। तो कयामत को कहेंगे भरपा हो जा, वो हो जाएगी। वल्लज़ीना हाजरू फिल्लाहि मिन बाद, और जो जिन्होंने हिजरत की अल्लाह की राह में इसके बाद। मा ज़ुलिमू, कि वो सताए गए। लनुबव्वि अन्नहुम फिद दुनिया हसनतन, हम उन्हें दुनिया में उनका ठिकाना इनायत करेंगे। वला अजरुल आखिरति अकबर, और आखिरत का अजर और बड़ा होगा। लव कानू यअलमून, काश वो ये बात जान जाए। अल्लज़ीना सबरू अला रब्बिहिम तवक्कलून, वो लोग जिन्होंने सब्र किया और अपने ही रब पर भरोसा करते रहे। वमा अरसलना मिन क़ब्लिका इल्ला रिजालन नूही अलैहिम, और बेशक है नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपसे पहले हमने जितने लोगों पर वही की वो मर्द थे। फसअलू अल ज़िक्री, यकीन नहीं आता, उनसे पूछो जिनके पास किताब आई है। इन कुंतुम ला तअलमून, अगर तुम्हें पता नहीं है। बिल बय्यिनाति वज़्ज़ुबुर, हमने उन पर भेजी रोशन निशानियां और किताबें। मा अनज़लना इलैका ज़िक्रा, अब हमने किताब आप पर उतारी है नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। लितुबय्यिना लिन्नासि, ताकि इस किताब को वाज़े वाज़े बता दे इंसानों को। मा नुज़िला अलैहिम, कि उन पर क्या उतारा गया है। वला अल्लाहुम यतफक्करून, शायद वो इस तरह गौर फिक्र करें। अफा अमिना अल्लज़ीना मकरुस सय्यिआति, क्या इंसान बेखौफ हो गए हफ्ते चालों से।
इंसानों को जमीन में धंसा दे और याद के हमल आजाब उमिन हाई सुला या शुरून, या इनकी बुरी चालों से नाराज होकर ऐसा अजाब उन पर लाए वहां से जहां से इन्होंने सोचा ना हो, और या हुजहुम फी तकल्लुबिहिम फमा हुम बिमुजिज़ीन, या उन्हें पकड़ ले उस वक्त जब वो इधर उधर चल फिर रहे हो कामों में मसरूफ हो तो वो अल्लाह को आजिज़ नहीं कर सकते, और या हुजहुम अला तखव्वुफ, और या उन्हें पकड़ ले हालत खौफ में, फइन्ना रब्बकुम लरऊफुर रहीम, तुम्हारा रब बख्श देता है मेहरबान है शफीक है। अवलम यरू इला मा खलक अल्लाह मिन शैइन, क्या भला वो देखते नहीं अल्लाह की पैदाइश करता चीजों की तरफ, कोई एक चीज भी ऐसी नहीं है ये फैयहू जिलालहू कि उसके साए झुकते ना हो, अनिल यमीन दाएं जानिब वशिमाली और बाएं जानिब सुजदन सजदे करते हैं लिल्लाह अल्लाह को, वहुम दाखिलून और वो आजिज लोग हैं यानी सजदे भी मखलूक साए भी मखलूक कर सजदे करते हैं, वलिल्लाहि यस्जुदु मा फिस समावाति व मा फिल अर्द, और अल्लाह के सजदे करते हैं आसमान और जमीन की सब मखलूकात, मिन दाबत इन जानवरों में से, वल मलाइका तो फरिश्तों में से, वहुम ला यस्तकबिरून तकब्बुर नहीं करते, यखाफून रब्बहुम मिन फौकिहिम वो डरते हैं अपने रब से जो उन पर गालिब है, वही फलून मा युमरून और करते हैं जिसका हुक्म पाते हैं, वकाल अल्लाहु ला तत्तखिज़ु इलाहैन इस्तैन और अल्लाह ने फरमाया कि दो खुदा मत बनाओ तुम, इन्नमा हुवा इलाहुन वाहिदुन तुम्हारा इलाह वही है इलाह वाहिद, फइय्याया फरहबून मुझी से डरो, वलहु मा फिस समावाति वल अर्द उसी के लिए है जो आसमान और जमीन में है, वलहु दीनु वासिबा उसी के लिए है दाइमी दीन, अफगैरल्लाहि तत्तखिज़ून तो क्या अल्लाह के सिवा किसी और से डरते हो, वमा बिकुम मिन नीमतिन फमिन अल्लाह तुम्हारे पास जो नेमतें हैं अल्लाह की तरफ से हैं, सुम्मा इज़ा मस्सकुम दुर्रु फ़इलैहि तज़अरून जब तुम्हें तकलीफ पहुंचती है तुम अल्लाह से आहुज़ारी करते हो, सुम्मा इज़ा कशफ़त दुर्रा और जब तकलीफ दूर हो जाती है, अनकुम तुम पर से इज़ा फ़रीकुम मिनकुम तुम्हारा ही एक गिरोह है, बिरब्बिहिम युशरिकून के अपने रब के साथ शरीक बनाने लगता है, यकफुरु बिमा आतैनाहुम ताकि हमारी इनायत में कुफ्र करे, फतमत्ताउ फायदा उठाओ तुम उनसे, पता लग जाएगा, भैया जालून अलीमाला वो मुकर्रर करते हैं हमारे लिए रिस्क वैसे उन लोगों का हिस्सा जिनके बारे में कुछ पता नहीं है, अल्लाह की कसम तुमसे जरूर सवाल होगा उन सारे झूठों के बारे में जो तुमने गढ़े हैं, तो होता नहीं कि जी हर महीने दादा साहब का नजराना चढ़ाना है या हर महीने जो जहाँ पे है कोई इमाम बनी का तो कोई कहीं का, अल्लाह कहते हैं रिस्क मैंने दिया शरीक उनको बनाते हो, वया जालूना लिल्लाहि बनाती सुबहानहु वो कहते हैं अल्लाह ने बेटियां बना ली अल्लाह इससे पाक है, वला हुम यश्तहून और इनके लिए वो जो ये ख्वाहिश रखे यानी बेटे, वैजा बुशिरा अहदुहुम बिल उनसा जब इनमें से किसी को खुशखबरी मिलती है बेटी की, जुल्ला वजहु मुस्वद्दन उसका चेहरा तारीख पड़ जाता है, वो हुआ कजीम वो गुस्से के मारे में खोलने लगता है, ये तवारा मिनल कौमि मिन सुई और छुपता फिरता है अपनी कौम से आर के बाईस शर्म के बारे, माँ बुशीरा भी खुशखबरी की बिना पर यानी बेटी की पैदाइश की आर से अपने खानदान से चुपता फिरता है, अयम सिकु वला हुन सोचता है जलील होकर इसे जिंदा रख लूं, आम यदु सुहुफ तराब तुराब या फिर उसे मिट्टी में दबा डालूं, अला सा मा यहकुमून कितने बुरे फैसले हैं जो ये लोग कर रहे हैं, वो लोग जो आखिरत पर ईमान नहीं लाते बुरी मिसाल है उनकी, वलिल्लाहिल मसलुल आला अल्लाह की मिसाल आला है, वो हुवल अज़ीज़ुल हकीम वो ग़ालिबुल हिकमत वाला रब है, वलौ युआख़िज़ुल्लाहु अन्नासा बिज़ुल्मिहिम और अगर मुआख़ज़ा करे अल्लाह इंसानों को उनके जुल्म पर, मा तरका अलैहा मिन दाब्बतिन तो जमीन पर एक जानदार बाकी ना छोड़े, वलाकिन युअख़्खिरुहुम इला अजलिन मुसम्मा लेकिन वो मोहलत देता है इंसानों को मुकर्ररा वक्त तक के लिए, फ़इज़ा जाअ अजलुहुम फिर जब उनका वक्त मुकर्ररा आ जाएगा, ला यस्तख़िरूना सा'अतन ना वो एक लम्हा आगे बढ़ सकेंगे, वला यस्तक़दिमून ना पीछे हट सकेंगे, यस्तख़िरून पीछे हट सकेंगे, यस्तक़दिमून आगे बढ़ सकेंगे, वह चलूना लिल्लाह मा यकरहूना और अल्लाह के लिए वो कर्रर करते हैं जो अपने लिए पसंद नहीं है, वतसिफु अलसिना तो कजीबा और अपनी जुबानों से झूठ बयान करते हैं, अन्ना लहुल हुस्ना बेशक भलाइयां तो उनके लिए हैं, ला जरमा कोई शुबा नहीं, अन्ना लहुल नार उनके लिए भलाई नहीं आग है, वन्ना हुम मुफ्रतून जिसमें वो आगे पहुंचाए जाएंगे, अल्लाह ही अल्लाह की कसम लगत अरसलना इलैहिम मिन कब्ल हमने पहली उम्मतों में आपसे पहले रसूल भेजे हैं, फज़य्यना लहुम शैतानु आमालहुम उन उम्मतों के भी बुरे आमाल शैतान ने पसंदीदा बना
दिए। फहु वापस वही वली उनका सरपरस्त है। अल्यौमा उस दिन वला हम अजाबुन अलीम और उनके लिए दर्दनाक अजाब होगा। वमा अंज़लना अलैका किताबा नहीं हमने आप पर किताब उतारी इल्ला मगर लितुबय्यिना ताकि वाज़ेह कर दें आप लहुमुल लज़ी इख्तलफू फी वो इख्तिलाफ राय जो इसके लोगों ने कर रखा है। वो हुदन व रहमतन ये हिदायत है और रहमत है लिकौमी यूमिनून ईमान वालों के लिए। वल्लाहु अंज़ला मिनस समाअ ईमान अल्लाह ने आसमान से पानी उतारा फाहिया बिल अर्द बादा मौतिहा और जमीन को जिंदा कर दिया इसके मर जाने के बाद बंजर हो जाने के बाद। इन्ना फी ज़ालिका लआयतन लिकौमी यस्माउन बेशक इसमें एक निशानी है उन लोगों के लिए जो सुनते हैं। व इन्ना लकुम फिल अनआमि लइबरा बेशक तुम्हारे लिए मवेशियों में भी एक सबक है। नुस्कीकुम मिम्मा फी बुतूनिही हम तुम्हें के पेटों के दरमियान से पिलाते हैं। मिन बैनि फर्सिन गोबर व ज़मीन और खून के दरमियान से लबनन दूध खालिसन खालिस सायगा लिश्शारिबीन पीने वालों के लिए खुश जायका है। अमीन समराती नखील और फलों में खजूर वल आना व अंगूर तब तक ना तुम बनाते हो बिन उससे सुपारा सकरन नशा और चीजें पर रिस्कन हसना और हालांकि ये रिस्के हसन है। इन नफिजाली का आया तल्लिको में या खिलून बेशक इसमें भी निशानियां हैं अकल वालों के लिए। वाह रब्बु का इलन नहली वही की तेरे रब ने शहद की मक्खी पर अनिता की जी के बना ले मिनल जीवाली पहाड़ों में वयूतन घर व मिनल शजरी और दरख्तों में वमीमा यारिशून और उन बेलों वगैरह पर जो ऊपर चढ़ी होंगी नूर जहां पर आप ना म्यूट कर ले आपका म्यूट नहीं हो रहा और आपकी तरफ से शोर आ रहा है। सुम्मा कुली मिन कुल्ली समराती खा हर तरह के फल फस्तु की चल सुबूला उन रास्तों पर रब्बी का जुलूला जो तेरे रब ने तेरे लिए आसान कर दिए। यखरुजु मिन बतूनिहा और निकाला उसके पेट में से मिन शराबिन एक शरबत मुख्तलिफुन अलग अलग है अलवानु उसके रंग फी शिफा उल्लिन्नास उसमें लोगों के लिए शिफा है। इन्ना फी ज़ालिका लआयत लिक़ौमिन यतफक्करून बेशक इस बात में इस मक्खी में निशानियां हैं गौर फिक्र करने वालों के लिए। वल्लाहु खलक़कुम सुम्मा यतवफ़ाकुम अल्लाह ने तुम्हें पैदा किया वही तुम्हें फौत करेगा। वमिनकुम मन युरद्दु इला अर्ज़लिल उमरी और तुम में से कुछ हैं जो लौटाए जाएंगे बुढ़ापे की उम्र की तरफ। लिकैला यअलमा बादा इल्मिन शैया ताकि समझने के बावजूद कोई इल्म न रखे। इन्नल्लाह अलीमुन करीर अल्लाह इल्म वाला है और खूब कुदरत वाला है। वल्लाहु फद्दल बादकुम अला बादिन फिर रिज़्क अल्लाह ने तुम्हें से बास को बास में माल पर रिस्क में फोकियत दी है। अमल लजीना फुतिलु बिरात रिस्कहिम अलामा मलकत अईमानुहुम फहुम फीही सवाउ जरा एक बात तो बताओ जिन्हें तुम में से माल में फोकियत मिली है क्या वो अपने गुलामों को इतना माल देने वाले हैं कि उनके गुलाम उनके हमसर बन जाए बराबर बन जाए। जी देगा कोई कोई नहीं देगा ना तो अल्लाह का सवाल है मैं कैसे अपने बंदों को अपना बराबर बना सकता। अफा भी नहीं मतिल्लाह यजहदून अब क्या तुम अल्लाह की नेमतों को लेकर झगड़ोगे। वल्लाहु जाला लकुम मिन अनफुसिकुम अज़वाजन और अल्लाह ने बनाया तुम्हारे लिए तुम्हारे नफ्सों से जोड़ा। वजाला लकुम मिन अज़वाजिकुम बनीना व हफदतन और अल्लाह ने बीवियों से तुम्हें बेटी और पोते अदा किए। रज़ाकुम मिन तय्यिबात और ये तुम्हारे लिए पाकीज़ा रिस्क है। अफा बिल बातिल युमिनूना क्या भला वो बातिल पर ईमान लाते हैं। वह बिनीमत अल्लाह हो या फुरून अल्लाह की नेमतों का कुफर करते हैं। या बुनूना मिन दूनिल्लाह अल्लाह की इबादत करते हैं। माला यमलिकु लहुम और नहीं मालिक है उनके लिए रिस्क मिनस समावाती आसमानों से रिस्क के वल अर्द जमीन से शैयन ज्यादा बराबर भला यस्तत्यून ना ही को इस्तात रखते हैं। अल्लाह को छोड़कर जिनको पुकारते हैं वो लोग ना तो इन्हें रिस्क दे सकते हैं आसमानों जमीन से ना इसकी ताकत है उनमें। वला तद्रिबू लिल्लाहिल अम्साल तुम अल्लाह के लिए मिसालें मत बनाओ। इन्नल्लाह यालमु अल्लाह जानता है वंतुम ला तालमू तुम नहीं जानते। दरबल्लाहु मसलन अल्लाह मिसाल बयान करता है। अब्दम ममलूकन एक गुलाम की ला यकदिरु अला शैइन जिसे किसी चीज पर कोई अख्तियार नहीं। वमा रज़क़नाहु मिन्ना और जो रिस्क हमने उसे दिया अपनी तरफ से रिस्कन हसनन अच्छा रिस्क है। फहु युन्फिकु और वो खर्च करता है। मैंने उसे न मजहरन दिन रात एलानिया और पोशीदा अलियस्ता वो क्या दोनों बराबर हो सकते हैं। एक बंदा गुलाम है उसके पास कुछ नहीं है दूसरा आजाद है और अल्लाह ने उसे माल दे रखा है जो दिन रात खर्च करता है। अल्लाह कहते हैं दोनों बराबर हो सकते हैं नहीं हो सकते। तो बंदे जो गुलाम है खुद मोहताज है अल्लाह के वो और अल्लाह सुभान व तआला जो मालिक और खालिक है वो दोनों बराबर हो सकते हैं कैसे हो सकते हैं नहीं हो सकते। अल्हम्दुलिल्लाह।